ये देखिए RTR A5 यहाँ पे प्रोग्राम लिखा हुआ है और ये ब्रेक सिस्टम गाड़ी है। और इसका देखिए डिजिटल मीटर भी छोटा कर दिया, मीटर भी थोड़ा छोटा कर दिया। एकदम ब्रांड न्यू बाइक है ये, ठीक है। वेलकम टू माय चैनल दोस्तों, मैं हूं कमालुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कमाल ऑटोमोबाइल। फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो का ट्रैफिक है आप देख सकते हैं। TVS मोस्ट पॉपुलर TVS RTR 160 एकदम टॉप मॉडल है दोस्तों, एकदम ब्रांड न्यू गाड़ी है। और इस गाड़ी में एक प्रॉब्लम आ रहा है दोस्तों, ये देख सकते हैं। गाड़ी जब हम स्टार्ट कर रहा है, अब देख सकते हैं, देखिए गाड़ी को जब हम स्टार्ट कर रहा है, यहाँ पे हम लोगों का देखिए यहाँ पे चेक इंजन लाइट हम लोगों का जला हुआ है। और जो ABS हम लोगों का टेस्टिंग मोड भी अभी नहीं है। मतलब ABS अगर टेस्टिंग मोड रहेगा तो ऐसे ब्लिंक करेगा दोस्तों, ऐसे ब्लिंक करेगा, ठीक है दोस्तों। तो आज के इस वीडियो में आप सबको हम बताने वाला है जो इस गाड़ी में अगर एक्चुअली क्या प्रॉब्लम हुआ है, ठीक है दोस्तों। और ये देख सकते हैं मेरे पास अभी ये V311 डिजिटल स्कैनर, और इस गाड़ी में हम लोग कनेक्ट करेंगे और इस प्रॉब्लम को हम लोग सॉर्ट आउट करेंगे, ठीक है दोस्तों। सबसे पहले मेरा चैनल में अगर नया हो, चैनल को तो सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना, क्योंकि प्रोडक्ट ऐसे हेल्पफुल डिश टेक्नोलॉजी हम लाते रहते हैं चैनल पर, ठीक है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, तो गाइस अभी फाइनली हम लोग कनेक्ट करने वाला है ये हम लोग स्कैनर दोस्तों। ये V311 डिजिटल स्कैनर ये बंद गाड़ियों की भी स्कैन कर लेता है दोस्तों, बहुत बढ़िया टूल्स है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, इस गाड़ी में हम लोग कनेक्ट करते हैं। ये हम लोगों का जैक है, डाटा लिंक केबल। चलो बाबू इसको खोलो, ये वाला कनेक्ट करो, ये वाला इसको खोलो। बस ठीक है, चलो। तो चलिए दोस्तों, वीडियो बने रहिए। अभी हम लोग कनेक्ट करने वाला है। अगर इस गाड़ी में क्या प्रॉब्लम हुआ है, 0501 व्हीकल स्पीड सेंसर, ठीक है, परफॉर्मेंस, ठीक है, पावर परफॉर्मेंस। तो वो अभी हम लोग यहाँ पे सामने में चलाएँगे, सामने में देखेंगे यहाँ पे क्या प्रॉब्लम हुआ है। यहाँ पे व्हीकल स्पीड सेंसर का यहाँ पे देखिए, यहाँ पे केबल खुला हुआ है, देख सकते हैं। देखिए ये वाला केबल लगाओ, ये वाला केबल लगाओ, ये वाला लगा दो। तो दोस्तों अभी हम लोगों को प्रॉब्लम पता चल गया। ये देखिए यहाँ पे केबल खुला हुआ है व्हीकल स्पीड सेंसर का। तो दोस्तों अभी हम लोग प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करेंगे दोस्तों, अब देख सकते हैं। तो अभी हम लोग इंटर बटन में जाएंगे। यहाँ पे ऑन है बता रहा है, और करंट रेड कोड यहाँ पे तो व्हीकल स्पीड सेंसर बता रहा है। तो अभी हम लोग एरेज कोड में जाएंगे। एरेज कोड में जाके पूरा इशू को हम लोग क्लियर करेंगे दोस्तों। देखिए यहाँ पे चेक इंजन लाइट हम लोगों का चला जाएगा दोस्तों, यदि लाइट चला जाएगा। और एक बार दबाने बोल रहा है, और एक बार देखिए हम लोगों का चेक इंजन लाइट ऑटोमेटिक ऑफ हो जाएगा दोस्तों। ये गाड़ी ऑटोमेटिक चलने से ये हम लोगों का ऑफ हो जाएगा चेक इंजन लाइट, क्योंकि अभी देखिए ये भी एक टेस्टिंग मोड है, ठीक है। तो दोस्तों देख सकते हैं अभी हम लोगों का चेक इंजन लाइट अभी चला गया। देखिए चेक इंजन लाइट हम लोगों का अभी चला गया दोस्तों, मतलब हम लोगों का प्रॉब्लम अभी सॉर्ट आउट हो गया दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो लाइक कर देना, और हमारे चैनल में पहली बार चैनल को तो सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि ऐसी बेसिक टेक्नोलॉजी वीडियो चैनल पर लाते रहता है दोस्तों। थैंक यू सो मच, ऑल द बेस्ट। मिलते हैं कोई नेक्स्ट कोई टॉपिक लेकर दोस्तों। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।